दोस्तों, क्या आपके भी फ़ोन में कॉल पर आवाज़ डबल आ रही है? तो देखिए, आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि कैसे आप इस प्रॉब्लम को अपने फ़ोन में ठीक कर सकते हो। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर आप अपने फ़ोन में कॉल के दौरान लाउड स्पीकर का इस्तेमाल कर रहे हो, तो देखिए आपको अपने फ़ोन में कॉल के दौरान लाउड स्पीकर का यूज़ नहीं करना। देखिए, इससे भी आपके फ़ोन में आवाज़ डबल आ सकती है। तो आपको सिंपली कॉल के दौरान लाउड स्पीकर को बंद कर लेना है। और देखिए, अगर अभी भी आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रही है, तो सिंपली आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन से किसी हेडसेट को कनेक्ट कर लेना है या किसी हेडफोन को कनेक्ट कर लेना है। और आपको यहाँ पर अपने फ़ोन के साथ हेडसेट को कनेक्ट करके कॉल लगाकर चेक करना है कि अब आपके फ़ोन में जो डबल आवाज़ की प्रॉब्लम है वो ठीक हुई है कि नहीं। अब देखिए, नेक्स्ट स्टेप आपको क्या करना है, आपको एक बार अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। अब देखिए, फ़ोन को रीस्टार्ट करने के बाद आपको अपने फ़ोन से कॉल लगा के चेक करना है कि आपके फ़ोन की ये प्रॉब्लम ठीक हुई है कि नहीं। अब देखिए, लास्ट सेटिंग आपको क्या करनी है, अगर देखिए अभी भी आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो अब आपको क्या करना है, अब आपको एक बार अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है। अब देखिए, आपको यहाँ पर सर्च में जाके लिखना है रीसेट। अब देखिए, आपको यहाँ पर एक रीसेट वाईफाई मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन दिखेगा, आपको यहाँ पर इस पर क्लिक करना है। देखिए, आपको यहाँ पर किसी और रीसेट वाले ऑप्शन पे क्लिक नहीं करना। अब देखिए, आपको यहाँ पे सिंपली रीसेट सेटिंग्स पे क्लिक करना है। और देखिए, मैं आपको यहाँ पर बता दूँ, इससे आपके फ़ोन से कुछ भी डिलीट नहीं होगा। देखिए, अगर आपके फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग्स ख़राब हैं, तो इसके कारण हो सकता है कि आपके फ़ोन में कॉल के दौरान आवाज़ डबल आ सकती है। तो सिंपली आपको यहाँ पे रीसेट सेटिंग्स पे क्लिक करना है और यहाँ पर अपने फ़ोन का पैटर्न या स्क्रीन लॉक डाल देना है। अब देखिए, आपको यहाँ से ओके करना है और आपके फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग्स यहाँ से रीसेट हो जाएंगी। अब देखिए, ये सब सेटिंग्स करने के बाद अब आपके फ़ोन में जो कॉल मिलाने पर आवाज़ डबल आ रही थी, वो आपकी प्रॉब्लम यहाँ पे ठीक हो जाएगी। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में।